बीमार कितना है बेटी? 98। पर खांसी? मैं हूँ ना, और मेरी चमत्कारी माई तुलसी। लो बेटी, तुलसी का पानी पी लो। शाबाश मेरी गुड़िया, जीती रहो। बेटी तुम भी 2 घूंट माई तुलसी पी लो, डेंगू का डर नहीं रहेगा। मलेरिया, डेंगू और स्वाइन फ्लू जैसे जानलेवा बीमारियों का मुकाबला करें। श्वसन तंत्र व पाचन तंत्र को मजबूती दे और रोग प्रतिरोध क्षमता बढ़ाए। तनाव कम करे, सेहत और खूबसूरती में 4 चांद लगाए। 5 विशेष प्रकार के तुलसियों के अर्क से बना है सर्वरोग नाशक माई तुलसी। मेरी प्यारी दादी, दादी का लाड, माँ का प्यार और माई तुलसी की बूंदे चार।